ये अभी तक का बनाया हुआ मेरा सबसे बेस्ट रेसिपी है और इसमें मिलेगा 50 ग्राम्स ऑफ प्रोटीन। अगर तुम जिम जाते हो तो पोस्ट वर्कआउट के लिए मस्ट ट्राई है। सबसे पहले हम बनाएंगे ग्रीन चटनी, जिसके लिए कोरिएंडर लीफ, जिंजर गार्लिक पेस्ट, ग्रीन चिली, लेमन जूस, कर्ड, सॉल्ट और थोड़ा पानी डाल के सबको ब्लेंड कर लेंगे। अब लेंगे चिकन ब्रेस्ट, जिसकी रेसिपी मैंने लास्ट वीडियो में डाल दी थी, तो पहले वो देख लो। अब एक रोटी लेंगे, उस पे चिकन के छोटे छोटे पीसेस डालेंगे, उसके ऊपर डालेंगे ग्रेटेड चीज, फिर पैन में थोड़ा घी या बटर डाल के सेक लेंगे। अब इसके ऊपर हमारा बनाया हुआ ग्रीन चटनी और ओनियन डालेंगे और भाई ये रेडी है। टेस्ट वाइज 10 में 10। सेव कर लो, मस्ट ट्राई है। और ऐसी डाइट रेसिपीज वीडियोस के लिए फॉलो कर लेना।